साइकिल असेंबली को खोलते हैं तो देखिए आप इसमें हमें मिलता है एक एक्स्ट्रा स्क्रू। एक तो ये असेंबली होगा, साथ में एक एक्स्ट्रा स्क्रू, इसे भी हम खोल लेते हैं और ये हमें डाउनलोड में लगाने में काम आएगा। दोस्तों हमने एक वॉशर को यहाँ पे छोड़ दिया है और एक वॉशर यहाँ पे छोड़ दिया। हम इसे इसमें लगाते हैं। हमने लगाया और ये नट को हमने इसमें टाइट कर दिया। इसमें जो ये पिन है दोस्तों, इस पिन को जरूर लगा लेंगे।